एक्चुअली आप लोगों को जानना था मेरे N160 के बारे में, तो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। पहले तो मैं बता देता हूँ कि मैंने क्लच प्लेट चेंज करवाया था, पूरा सेट हब से लेके सब कुछ। एंड जैसे कि आप देख सकते हैं थोड़ा कुछ मॉडिफिकेशंस किया हुआ है मैंने। इसमें मैंने ये टेंशनर भी चेंज करवाया है, ये वाला, ये जो देख सकते हैं ये करवाया है। और इसका क्लच प्लेट सब पूरा चेंज है। और जैसे कि देख सकते हैं ये एक्चुअली ब्रेक पैड का ये मास्टर सिलेंडर भी ख़राब हो गया था, जो कि वारंटी में चेंज हुआ है। एंड आवाज़ ऐसी है क्योंकि मैं थोड़ा बीमार हूँ अभी, तो थोड़ा मॉडिफिकेशंस ऐसा ही है। और बहुत कुछ चेंज करवाया है, एयर फिल्टर वगैरह चेंज करवाया है, टाइमिंग चेन का भी चेंज करवाया है। फिर भी अभी आवाज़ है, ऐसा नहीं कि नहीं है। तो मेरा बाइक थोड़ा कुछ ऐसा दिखता है अभी, ठीक है। थोड़ा कुछ मॉडिफिकेशन किया हुआ है, रैप वैप किया हुआ है। और प्रॉब्लम सॉल्यूशन होता है तो मैं बताता हूँ, क्योंकि देखो मैंने चेन स्प्रॉकेट सेट भी चेंज करवाए हुए हैं, देखो, ठीक है। तो सब कुछ चेंज होने के बाद भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, तो पर एक्चुअली बाइक में कोई इश्यूज़ नहीं है फुट पुलिंग में, ठीक है। और क्या बताऊँ, मॉडिफिकेशंस ये है, मैं आपके लिए यहाँ पे आया हूँ वीडियो शूट करने के लिए। बहुत ही सुंदर जगह है, यहाँ से ट्रेन जाती है, दार्जिलिंग का ट्रेन। बहुत ही पीसफुल लोकेशन है। और दिस इज़ माय कोड। बहुत सही लग रहा है भाई। बहुत कुछ चेंजेस भी किया है इसमें। स्पार्क प्लग भी चेंज किया था मैंने, आपको बताना भूल गया। इसमें टायर 140 सेक्शन का लगा हुआ है, C8 का। रेडियल नहीं है पर 140 है, आगे का 110 ही है। और ये फोक्स कवर एवेंजर का। बाइक का मॉडिफाई एग्जॉस्ट तो कुछ किया नहीं है, फिर भी साउंड सुना देता हूँ कुछ प्रॉब्लम हो तो। कोई इश्यूज़ नहीं है एग्जॉस्ट में। जब चलाते हैं तो यहाँ से आवाज़ आता है, ये एरिया से।